आप अपने घर पे कभी आग लगाएंगे? नहीं ना। इसी तरह जो वायरस होता है ना, उसके लिए हमारी बॉडी उसका घर है। वायरस कभी नहीं चाहता कि पेशेंट जो है वो मरे, इसलिए वायरस चाहता है कि हमारे साथ मिलजुल कर रहे। लेकिन होता क्या है, जब वायरस हमारे अंदर आता है तो सबसे पहले हमारा रिएक्शन होता है हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना। इसी वजह से हम लोगों को बुखार होता है। तो इस बुखार के लिए हम दवा लेते हैं, जिसकी वजह से बुखार कम हो जाता है। लेकिन इस वजह से वायरस को हमारी बॉडी में रहने का और चांस मिल जाता है। फिर वायरस जाकर हमारे लंग्स में सेटल होता है, तो लंग्स उसको फ्लश आउट करने के लिए एक्स्ट्रा सिक्रीशन बनाती है, और वो एक्स्ट्रा सिक्रीशन को बाहर कफ के जरिए थूक बाहर निकालना चाहती है, ताकि वो वायरस बाहर फेंक जाए। लेकिन वो सिक्रीशन हम लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं, जिसकी वजह से हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में प्रॉब्लम होती है और हमें निमोनिया होने लगता है। उसको ट्रीट करने का जो फीचर है उसको बोलते हैं एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, जिसको मेडिकल लैंग्वेज में ARDS बोलते हैं। इसका सबसे अच्छा जो इलाज है वो है जरी कफ। जरी कफ में जो IV लीफ है वो नोन है फॉर ट्रीटमेंट ऑफ ARDS, और वो वायरस को अंदर रहने नहीं देती, सेक्रीशन को जमा नहीं होने देती और बलगम को बाहर फेंक देती है। उसमें और भी दूसरी और इम्पोर्टेंट दवाएं हैं, जैसे थाइम है, अदरक है, तुलसी है, शहद है, जो ये सब चीजें बॉडी में उसको रहने नहीं देती हैं। तो दीज आर अदर देन इम्यूनिटी बूस्टर्स। हमारे लंग्स को भी सपोर्ट की जरूरत है, और जरी कफ उसे सपोर्ट करके उसकी सफाई करने में बहुत काम आता है।